दोस्तों ये मैंने वॉशिंग मशीन बनाया है। इसमें अपन बहुत आसानी से कपड़े धो सकते हैं। इससे अपनी एक्सरसाइज भी होगी और पानी की भी बचत होगी। इससे हमको बहुत फ़ायदे होंगे। ये देखिए मैंने इसमें डिटर्जेंट और कपड़े डाल दिए हैं। इसमें यहाँ से हम कपड़े डालते हैं। देखिए इसमें यहाँ से ये गेट लगा हुआ है, इसमें से अपन कपड़े डाल देते हैं और फिर इस गेट को बंद कर देते हैं। ये गेट बंद हो गया। मैं इधर बैठ कर चलाऊँगा। अब मैं यहाँ पे बैठ कर चलाऊँगा और कपड़े धुलेंगे। हम इसको दोनों साइड घुमा सकते हैं, आगे भी और पीछे भी। बंद कर दे। ये देखिए कपड़े पूर्ण रूप से धुल चुके हैं। बंद कर दो।